हेलो भाइयों, मैं आपको वर्ग गिनना सिखाऊंगा चुटकियों में। जैसे इसमें बताऊंगा इसमें कितने वर्ग हैं। भाइयों देखो, इसमें एक, दो, तीन, ठीक। ऐसे ऐसे एक दो तीन, एक दो तीन, ठीक है भाई। कुछ नहीं करना है इसमें। इसमें ऐसे करना है, ऐसे तीन का गुणा तीन में से में करना है। तीन गुणा तीन, दो, एक कम करना है इसमें से, दो गुणा दो, एक एक इसमें से कम करना है, एक गुणा दो, एक गुणा एक, उसको जोड़ देना है। तीन त्रिका नौ, दूना चार, एक का गुणा करोगे तो एक आएगा। तो कितने हो गए, इनको सेम जोड़ लेना है। नौ, नौ चार तेरह, तेरह और एक चौदह, इसमें 14 वर्ग हैं। 14 वर्ग हैं भाइयों। अब मैं तुमको इसमें काउंट करके दिखाऊंगा वर्ग की कितने वर्ग हैं इसमें। एक, दो, तीन, चार, दो, तीन, चार। कुछ नहीं करना है आपको, ट्रिक से बताऊंगा। सेम गुणा करना है। जैसे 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 4 गुणा 4 बराबर 16। 16 एक कम करना है। 3 गुणा 3 बराबर 9। एक कम करना है। 2 गुणा 2 बराबर 4। एक कम करना है। 1 गुणा 1 बराबर 1। इसको जोड़ देना है। 6 और 9 के हो गई 15। 15 और 4 19 और 1 20। जीरो हंसुलाई 2। 1 और 2 कितने हो गए 30। 30 इसमें 3 वर्ग हैं। अब देखो इसमें गिन के बताऊँगा। शॉर्ट ट्रिक बहुत बेस्ट होने वाला है क्लास। 1 2 3 2, कुछ नहीं करना है। 3 गुणा 2, एक कम करना है इसमें। 2 गुणा 1 बराबर 2 3 6, 2 1 2, जोड़ देना है। इसमें कितने हो गए, इसमें 8 हो गए। सेम इसी में भी इसमें भी वर्ग गिन के बताऊंगा कितने वर्ग हैं। देखो 1 2 3 4 5, 2 3 4, कुछ नहीं करना है। एग्जाम में ऐसे सवाल पूछे जाते हैं अक्सर। जैसे 5 गुणा 4 बराबर 20, 4 गुणा 3 बराबर 12। एक कम करते जाना है। 3 गुणा 2 बराबर 6। 2 गुणा 1 बराबर 2। इनको काउंट कर लेना है। काउंट करना भाई। 2 6 8, 8 2 10 का 0, 16 का 1, 2 3 और 1 4। इसमें 40 वर्ग हैं। अब इसको काउंट करना, इसको देखना भाई। 1 2 3 4 5 6, 2 3 4, कुछ नहीं करना है। जैसे 6 गुणा 4, इसमें इस नो करके गुणा करना है। 5 गुणा 3, एक कम करते जाना है। 4 गुणा 2, 3 गुणा 1, एक आ जाए वहीं रुक जाना है। जैसे 6 छक 24, 5 3 15, 4 दूनी 8, 3 1 3। इनको काउंट करना है। 4 5 9, 9 और 8 17, 17 और 3 20, इसका 0 16 2, 2 और 1 3, 3 और 2 5। इसमें 50 वर्ग हैं। हेलो भाइयों, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।